अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जी नाज़रीन, तो आज हम जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग करेंगे वो है हश पपीज़ की स्लीपर। थोड़ी देर में चलते हैं, मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा। जी नाज़रीन, तो अब चलते हैं हम अनबॉक्सिंग की तरफ। मैंने आपको बताया था कि आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे हश पपीज़ की स्लीपर्स की, तो अभी करते हैं थोड़ी देर में। जी नाज़रीन, तो ये आया है अभी पार्सल मेरे पास, इसमें है हश पपीज़ की स्लीपर्स। अभी इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। और जी नाज़रीन, तो अभी ये करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देखते हैं इसके अंदर कौन सा मैंने जो दिया था वही आया है या कोई दूसरा आया है। जी नाज़रीन, तो ये आए हैं स्लीपर हश पपीज़ के, ये आप देख रहे हैं। ये है इसकी क्वालिटी। ये मुझे 2000 रुपये में मिली थी। मैंने ऑर्डर किया था, 100 रुपये ऊपर से दिए मैंने। और इंशाल्लाह ये अभी देखते हैं कितनी चलती है। कहते हैं हश पपीज़ कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है। 2100 रुपये में मैंने ली थी, 100 रुपये ऊपर दिए पोस्ट के, इसलिए फिर अभी मेरे पास पहुंची है। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। इंशाल्लाह आगे भी मैं ऐसी वीडियो रखता जाऊँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, हमारी टीम को सपोर्ट करें। अल्लाह हाफिज़।